अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मकसूद ख़ान है। मैं कुहाड़ से आया हूँ और मेरा ये मोरों और या टांग में दर्द हो रहा था काफ़ी अरसे से, तकरीबन 5-6 सालों से। बहुत इलाज करवाया, उधर पेशावर में, इस्लामाबाद में, कराची में इलाज करवाया, मगर इतना वो ख़ास फ़र्क नहीं हो रहा था। अभी ये CPT पे आया हूँ और तकरीबन 2 दिन गुजार के काफ़ी बेहतर महसूस कर रहा हूँ। और सब भाइयों से यही मशवरा है कि अपने पैसे ज़ाया ना करें और इधर आए और अपना पूरा इलाज करवा लें।